नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल जीएस अध्ययन क्लासेस पर एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आज के पेपर में जो खबर आई है कि यूपी पीसीएस 2024 के 887 पदों की बम्पर भर्ती के लिए साक्षात्कार यानी इंटरव्यू आज से शुरू हो गए हैं। इसके अलावा आपकी ARO 2023 के ARO पद के लिए जो है टाइपिंग के टेस्ट आज से लखनऊ में स्टार्ट हो गए हैं। तो दोस्तों, अगर आप इन दोनों परीक्षाओं में सफल हुए हैं और आपका साक्षात्कार लगा हुआ है, इसके अलावा टाइपिंग भी लगी है, तो आप ज़रूर अपने साक्षात्कार को कंप्लीट करिए और टाइपिंग टेस्ट को भी लखनऊ में कंप्लीट करिए। दोस्तों आज हम देख लेते हैं कि न्यूज़पेपर में क्या निकला हुआ है इससे संबंधित। तो दोस्तों, जैसे निकला हुआ है कि पीसीएस के 887 पदों के लिए साक्षात्कार आज से होंगे। तो ये साक्षात्कार आपके कब से कब तक के हो सकते हैं? तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की 2024 पीसीएस के साक्षात्कार यानी सोमवार से शुरू हो रहे हैं, जो कि 20 मार्च तक चलेंगे। यानी 23 कार्य दिवसों में 2 पालियों में साक्षात्कार कराए जाएंगे। इस दौरान कम से कम कितने परीक्षार्थी होंगे? यानी 887 पदों के लिए 2719 अभ्यर्थियों को अपनी योग्यता साबित करनी होगी। तो दोस्तों, आप अगर पीसीएस 2024 की परीक्षा दिए हों और उसमें क्वालिफाई किए हों, इंटरव्यू लगा हुआ है, तो आप समय निकाल कर जो है अच्छी तैयारी करके इंटरव्यू ज़रूर दीजिए। फिर दूसरी खबर देख लेते हैं। तो ARO का टाइपिंग टेस्ट लखनऊ में आज से, यानी क्या लिखा हुआ है कि प्रयागराज यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित सहायक समीक्षा अधिकारी 2023 के तहत ARO पद के लिए हिंदी टाइपिंग की परीक्षा आपकी राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी ITI अलीगंज लखनऊ में 19 फरवरी तक होगी। यानी आपकी टाइपिंग परीक्षा 2 सत्रों में 9:30 बजे से 11 बजे तक तथा इसके अलावा आपकी दोपहर में 2 से 4:30 बजे तक होगी। यानी किस फॉन्ट पे होगी? तो आपकी कुर्ती देव 10 फॉन्ट पे भी होगी और मंगल इनस्क्रिप्ट फॉन्ट पे ये परीक्षा आपकी करवाई है। इसके अलावा देख लेते हैं तो आपकी अग्निवीर यानी वायु सेना में भर्ती के लिए आपकी जो है अग्निपथ की बम्पर भर्ती आई हुई है। तो और इसके लिए आवेदन शुल्क कुछ नहीं, यानी एक लिखित परीक्षा होगी। इसके अलावा आपका फिजिकल परीक्षण होगा और इसी के बेस पर आपका जो है अग्निवीर की जो है भर्ती की जाएगी। तो आप पूरी खबर जो है इसमें देख लीजिएगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने हैं और कब कब क्या आपका इसमें किया जाएगा। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, हमारे इस चैनल पर आपके लिए जो है बहुत ही कोई बिल्कुल निःशुल्क आपकी स्वास्थ्य शिक्षा अधिकारी की तैयारी, समीक्षा अधिकारी 2026 की तैयारी, पीसीएस प्रीलिम्स की तैयारी सहित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी करवाई जा रही है दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये यूट्यूब चैनल और फ्री इनिशिएटिव पसंद आ रहा है, तो आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को ज़रूर शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट के माध्यम से अपने विचारों को ज़रूर साझा करिए। तो मिलते हैं दोस्तों फिर से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।